आप देख रहे हैं समाचार भारती न्यूज़ 24। आइए नजर डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। खेत से फायरिंग की आवाज सुन दौड़े किसान, इधर युवक की हत्या, पुलिस जुटी जांच में। यह बड़ी खबर बिजनौर जिले से सामने निकल कर आ रही है। बिजनौर के गांव रामपुर आशा में खेत में एक युवक की गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। घटना उस समय हुई जब आसपास के खेतों में किसान कार्य कर रहे थे। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची, शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम हेतु रवाना कर दिया और मामले की जांच में जुट गई है। वहीं किसानों को पड़ोस के खेत से गोली चलने की आवाज सुनाई दी। उन्होंने तुरंत पुलिस को इसकी सूचना दी। पुलिस मौके पर पहुंची तो देखा कि खेत में एक युवक लहूलुहान स्थिति में पड़ा हुआ है। उसने देर शाम तक युवक की पहचान नहीं हो पाई। किसानों ने बताया कि मोटरसाइकिल पर 3 लोग आए हुए थे। फायरिंग के पश्चात उनमें से 2 मोटरसाइकिल पर वापस जाते दिखे। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं अगली सुबह युवक की पहचान कीरतपुर के मोहल्ला अंसारियान निवासी मोहम्मद फारूक के रूप में हो गई है। फारूक के परिजनों ने बताया कि मोहल्ले के ही 2 युवक उसे घर से बुलाकर ले गए थे। इसके पश्चात उनके बीच क्या विवाद हुआ यह भी स्पष्ट नहीं हो पाया है। परिजनों का कहना है कि फारूक की बेरहमी से हत्या की गई है। उसके शरीर पर 5 गोलियों के निशान हैं। फिलहाल पुलिस आरोपियों की तलाश में जुट गई है, किंतु आरोपी अभी फरार बताए जा रहे हैं, पुलिस की पहुंच से दूर हैं। वहीं यह भी बताया जा रहा है कि कहीं न कहीं यह तीनों मित्र थे और एक ही बाइक में सवार होकर खेत में पहुंचते हैं और तीनों में आपस में विवाद होता है और एक की वहां जान चली जाती है। बहरहाल पुलिस इस मामले की जांच कर रही है और पुलिस का कहना है कि जल्द ही आरोपियों को धर दबोचा जाएगा।